Hello dear students, today we are going to learn a topic under chapter biological biodiversity and conservation. Today's topic is why tropics have greater biological diversity. Some hypothesis proposed by evolutionary biologist as well as ecologist, how the tropics is more confined, more species richness, greater biological diversity they have. One question is arise, is asked in NCERT. The question is, what is the so special about tropics? What is so special about tropics that might account for their greater biological diversity? What is the reason behind this? This was the question that is asked in NCERT at page number 261 in last paragraph. Students, for greater biological diversity in tropics, some of the evolutionary biologist as well as ecologist, evolutionary biologist and ecologist proposed various hypotheses. These are: first hypothesis that proposed by ecologist as well as evolutionary biologist was the speciation is a function of time. This was the first hypothesis. Speciation is a function of time. This is a very important line. Why this is over function of times? You know that the area that is tropics having more species richness, then the chance of formation of new species in that area will be more. And this tropical area having high biological diversity, the formation of new species also there, new species formation is also more, and it have enough functional time for this speciation. But in those area where occur more glaciation, like in alpine regions, in temperate regions, due to low temperatures, due to extreme glaciations, less chance of species richness and less that area having less time for functioning for speciation. This is the main reason behind the greater biological diversity in the tropics. Second important, tropics is more constant and particular. Tropics, the temperature of tropics generally more constant, you know that, I already explained yesterday in previous class how the tropics having more temperature is nearly more constant, maximum number of species diversity is here, the tropics is more constant and particular. This is a important line. This is a second things
through which we can say that the tropics have much greater biological diversity. Third is more solar energy available to the tropics because tropics region no more glaciations as well as no more glaciation and extremely high temperature due to high temperature is due to presence of extreme sunlight in this condition, and that sunlight directly available to plant for their greater productivity. This one is the most important line, more solar energy available in the tropics. The third one is a resource availability, because due to solar energy more formation of food, and fourth one is a resource availability is also more. Resource availability also more in the tropics. Why resource availability? You know that for any species richness, any formation of more number of species, the resource is main important things. You know that most of the sunlight available in this region, that's why the formation of resource is also more in this region. Reduced competition, because you know that resource availability is more, so reduced in competition in this region. For any type of resource, the competition, if availability of resource is more, then competition for that resource will be less. Due to species richness and among species the competition is occur, but due to resource availability enough amount of resource in the tropics, the reduced competition in the tropics why one more reason also behind this in the tropics due to reduced in competition in the tropics due to favorable condition. Favorable condition. Because here environmental temperature is also favorable, that's why the reduced competition is also found in this region. Here, next one is a rate of extinction is also very less. Rate of extinction is also less. Why? Due to less variable temperature, near about more constant temperature found in this region, that's why the rate of extinction is also very less in tropics. Low in tropics. So this one is a answer of this question that asked in NCERT. Many times this question is asked in also board examination. This is given in paragraph. You can search this question. What is so special about tropics that might be account for their greater biological diversity, students? The answer of this question is this. This is also paragraph, and in paragraph it is given, only 2-3 heading is given, but here 3 headings also given additionally to you. Now, next topic we are going to learn species area relationship. Species area relationship. स्पीसीज एरिया रिलेशनशिप मैं आपको बता दूं, इस स्पीसीज एरिया रिलेशनशिप को एक्सप्लोर करने के लिए एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट. इन्होंने क्या किया था, अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट ने
हम्बोल्ट ने एक थ्योरी दिया था, उस थ्योरी का नाम था स्पीसीज एरिया रिलेशनशिप। और इन्होंने अपना एक एक्सपेरिमेंट किया था एक एरिया के फॉरेस्ट पर, जिसको बोलते हैं साउथ अमेरिकन जंगल्स पे। साउथ अमेरिकन जंगल्स पे इन्होंने अपना एक्सपेरिमेंट किया था, साउथ अमेरिकन जंगल्स। और इन्होंने एक्सपेरिमेंट के बाद कुछ स्पेशल डाइवर्सिटीज को क्या किया था, इन्होंने बताया था कि एरिया के अकॉर्डिंग स्पीसीज रिचनेस कैसे बदलता है। क्या एरिया के हिसाब से स्पीसीज रिचनेस बढ़ती है? बिल्कुल बढ़ती है। लेकिन इन्होंने फर्दर इसमें कुछ इक्वेशन के थ्रू क्या किया, एक्सप्लेन किया हुआ है। वो इक्वेशंस बहुत ज़्यादा पूछता नहीं है, मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर एक्स एक्सिस प्लॉटेड एरिया, वाई एक्सिस हैविंग स्पीसीज रिचनेस, स्पीसीज रिचनेस, एंड दे फॉर्म रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, स्पीसीज रिचनेस इक्वल टू सी ए जेड, एंड वन इज अ स्टीपर स्लोप्स दे फॉर्म अगेंस्ट एरिया अंडर स्पीसीज रिचनेस लॉग एस जेड लॉग ए। ये इक्वेशंस आप देखते हैं, सॉरी लॉग सी प्लस जेड लॉग ए, सॉरी लॉग सी प्लस जेड लॉग ए। हियर ए यस रिप्रेजेंट स्पीसीज रिचनेस, ए रिप्रेजेंट एरिया, जेड रिग्रेशन कोफिशियंट, रिग्रेशन कोफिशियंट एंड सी रिप्रेजेंट वाई इंटरसेप्ट, वाई इंटरसेप्ट। अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट वॉज जर्मन नेचुरलिस्ट एंड ही प्रपोज्ड अ थ्योरी, ही प्रपोज्ड स्पीसीज एरिया रिलेशनशिप कॉन्सेप्ट इन फर्स्ट द फर्स्ट स्टेटमेंट ऑफ अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट वॉज द स्पीसीज रिचनेस इनक्रीज, स्पीसीज रिचनेस इनक्रीज ओनली अप टू अ लिमिट। दिस वॉज द फर्स्ट स्टेटमेंट ऑफ अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट। हाउ कैन यू से दिस स्टेटमेंट वॉज प्लॉटेड बाई द ग्राफ? यू नो दैट दिस इज अ स्पीसीज रिचनेस अंडर एरिया दिस। सपोज दिस इज अ 100 स्क्वायर मीटर एरिया, द स्पीसीज रिचनेस इज दिस। इफ 500 स्क्वायर मीटर एरिया, द स्पीसीज रिचनेस इज दिस। बट हियर द स्पीसीज रिचनेस इन 1 किलोमीटर ऑफ एरिया इज दिस। यू कैन से 1 किलोमीटर, 100 मीटर, 500 मीटर, 1 किलोमीटर एरिया, द स्पीसीज रिचनेस इज दिस, नंबर ऑफ स्पीसीज दिस। बट ओनली एट अ फिक्स पॉइंट द स्पीसीज रिचनेस, सपोज इन 2 किलोमीटर ऑफ एरिया द स्पीसीज रिचनेस इज कॉन्स्टेंट, द स्पीसीज रिचनेस इज कॉन्स्टेंट। दिस वॉज एक्सप्लेन बाई द अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट बाई स्टडिंग ऑफ साउथ अमेरिकन जंगल्स। दिस स्टेटमेंट जनरली एक्सप्लेन बाई दिस ग्राफ, एंड दिस इज अ स्पीसीज रिचनेस सी वाई इंटरसेप्ट एरिया अगेंस्ट जेड, जेड हैविंग अ फिक्स वैल्यू इन स्पीसीज एरिया रिलेशनशिप, जेड हैविंग अ फिक्स वैल्यू आई विल टोल्ड इन लास्ट लाइन अगेंस्ट डिफरेंट एरिया, बिकॉज हियर जेड इज रिग्रेशन कोफिशियंट एंड द वैल्यू ऑफ जेड इज फिक्स डिपेंड अपॉन द एरिया। एरिया इज ए स्मॉल और लार्ज एरिया, इवन अ कॉन्टिनेंट और मेनी कॉन्टिनेंट आर टॉकिंग अबाउट, देयर रेशियो इज ऑल्सो चेंज्ड इन दैट केस। द सेकेंड स्टेटमेंट ऑफ अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट वॉज द
species richness and area turn into the species richness and area turn into the rectangular hyperbola. You can see this rectangular hyperbola and rectangular hyperbola with a wide variety of plants and animal species such as flowering plants such as angiosperm plant birds etc. angiosperm many other plants birds etc. are pointed out in this statement. This was the but one more things are also explained in this is the species richness is also affected by द स्पीसीज रिचनेस. इन्होंने कुछ ऐसे चीज़ों इन्होंने बताया कि क्या स्पीसीज रिचनेस किसी चीज़ से अफेक्ट होता है. बिल्कुल होता है. आल्सो अफेक्टेड बाई थ्री मेन पॉइंट्स. फर्स्ट इज स्टेबिलिटी. सेकेंड इज productivity and third is ecosystem health. How is the ecosystem health. I think students ये चीज़ें आपको यहाँ पर discuss नहीं करूँगा क्योंकि ये चीज़ें जो है आगे की क्लासेस में पढ़ाई जाती है. जनरली स्टेबिलिटी इकोसिस्टम हेल्थ प्रोडक्टिविटी वगैरह तो आप पढ़ेंगे क्योंकि इस बार सिलेबस में हट गया है इकोलॉजी का. उसी में ये सारी चीज़ें हैं स्टेबिलिटी इको प्रोडक्टिविटी इको सिस्टम हेल्थ. मैं यहाँ पर रफली थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन दे सकता हूँ लेकिन यहाँ पर मैं अभी ग्रोथ स्पीसीज एरिया रिलेशनशिप के बारे में मैं बता रहा हूँ आपको कि ये कॉन्सेप्ट आपका ये है. पहला दूसरा पॉइंट अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट जर्मन नेचुरलिस्ट साउथ अमेरिकन जंगल. दिस इज अ एरिया दैट आर प्लॉटेड एंड दिस इज अ इक्वेशन यू मस्ट रिमेंबर. इनको इसी तरह का न्यूमेरिकल डेरिवेशन ऐसा नहीं आता है. एज बायोलॉजी स्टूडेंट ये प्राइमरी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आप इसको क्या कर लें रट लें याद कर लें. ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उससे ज़्यादा नहीं. इसमें कोई ऐसा तरह का कोई वैल्यू नहीं. हाँ द वैल्यू ऑफ रेगुलेशन कोफिशियंट इज ऑल्सो गिवन. वैल्यू ऑफ रिग्रेशन कोफिशियंट इज गिवन. आई एम गोइंग टू राइट अबाउट द वैल्यू ऑफ रिग्रेशन कोफिशियंट. वैल्यू ऑफ जेड फॉर ए स्मॉल एरिया वैल्यू ऑफ जेड फॉर ए स्मॉल एरिया जो होता है वो फिक्स होता है. आप ये जानते हैं एरिया तो आप किसी भी तरह का कैलकुलेट कर लेंगे. स्पीसीज रिचनेस नंबर में आपको कन्फाइंड है. बस जेड की वैल्यू आपको फाइंड आउट हो जाए तो आप जान रहे हैं आप एरिया जब स्मॉल एरिया की स्टडी करने जाते हैं तो उसकी वैल्यू फिक्स होती है. फिक्स है एनसीईआरटी में ही दिया हुआ है. 0.1 से 0.2 तक क्या होता है वेरिएबल होता है. दिस इज ओनली फॉर स्मॉल एरिया. लेकिन अगर यही एरिया कॉन्टिनेंट में बदल जाए तो 0.6 से 1.2 तक हो जाएगा. जैसे एक कॉन्टिनेंटल रीजन तक क्या हो जाएगा एक कॉन्टिनेंट की बात हो जाए तब कॉन्टिनेंटल या कॉन्टिनेंट तक कॉन्टिनेंट किसी एक पर्टिकुलर कॉन्टिनेंट की बात करें और वहां पर मैं स्पीसीज रिचनेस को अगर क्या करें फिक्स करें तो ये जेड की वैल्यू 0.6 से 1.2 जेड की वैल्यू 1.15 तक हो जाती है. किस केस में अगर वह एरिया अक्रॉस द कॉन्टिनेंट मेनी कॉन्टिनेंट तक बात हो मेनी कॉन्टिनेंट की बात हो तो वहां पर एक वैल्यू ऑफ जेड 1.15 हो जाएगा. जैसे एक एग्जाम्पल्स है एक फ्रजीवर्स एक बर्ड होती है जो फ्रूट खाती है लेकिन बर्ड इज नॉट कन्फाइंड एट अ पर्टिकुलर कॉन्टिनेंट. दे आर मूविंग इन मेनी कॉन्टिनेंट एंड विजिट देयर. तो बर्ड क्या करता है मेनी कॉन्टिनेंट को जोड़ता है. तो जब हम कई सारे कॉन्टिनेंट की स्टडी करते हैं तो वहाँ पर वैल्यू क्या होती है थोड़ी सी बदल जाती है. ये वैल्यू 1.15 तक फिक्स हो जाती है
और ये वैल्यू थोड़ा वेरिएबल होती है 0.6 से 1.2 तक। अगर एवरेज वैल्यू देखें तो लगभग में 9 का आएगा, किसका, इसका 0.9 की एवरेज वैल्यू आएगी, इसकी एवरेज वैल्यू होगी 1.15 की। तो ये चीज़ें हैं, ये वैल्यू पूछता है। फॉर कॉन्टिनेंट के लिए जेड की वैल्यू क्या होगी, फॉर मोर देन फ्रजीवर्स के लिए क्या होगी। फ्रजीवर्स में एक और चीज़ है, जैसे फॉर द स्मॉल रीजन लाइक प्लांट बर्ड्स, सॉरी स्मॉल रीजन, तो मैं स्मॉल रीजन में आपको एनसीईआरटी में दिया हुआ है कि 0.1 टेस्ट से 0.2 की जो वैल्यू होती है वो फॉर द स्मॉल रीजन लाइक बर्ड ब्रिटेन बर्ड्स ऑफ कैलिफोर्निया, सॉरी प्लांट्स ऑफ ब्रिटेन बर्ड्स ऑफ कैलिफोर्निया एंड मोलस्क ऑफ न्यूयॉर्क के लिए वैल्यू 0.1 से 0.2 होगी। अगर हम लार्ज एरिया जैसे इंटायर कॉन्टिनेंट की बात करें, इंटायर कॉन्टिनेंट की बात करें, तो लगभग में ये 0.6 से 1.2, इसका एवरेज 0.9 तक पहुंच जाएगा। लेकिन अगर हम फ्रजी वर्स बर्ड्स या मैमल ऑफ ट्रॉपिकल फॉरेस्ट ऑफ डिफरेंट कॉन्टिनेंट की बात करें, या मैमल ऑफ ट्रॉपिकल फॉरेस्ट ऑफ डिफरेंट कॉन्टिनेंट की बात करें, तो ये लगभग में वैल्यू और बढ़कर 1.15 तक हो जाएगी। तो ये कांस्टेंट वैल्यू है कॉन्टिनेंट, तो ये वैल्यू हो जाएगी। तो यहाँ पर मैं आपको ये ग्रोथ ऑफ स्पीसीज एरिया रिलेशनशिप ऑफ अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट के बारे में मैंने यहाँ पे क्या किया, चर्चा किया। अब आते हैं नेक्स्ट जो टॉपिक्स है एनसीईआरटी का, उसमें नाउ अब बात करते हैं नेक्स्ट हेडिंग, इंपॉर्टेंस ऑफ स्पीसीज डाइवर्सिटी टू द इकोसिस्टम। अगर किसी इकोसिस्टम की स्पीसीज डाइवर्सिटी, इंपॉर्टेंस ऑफ स्पीसीज डाइवर्सिटी ऑफ द इको सिस्टम, किसी इको सिस्टम की स्पीसीज डाइवर्सिटी ज्यादा हो तो क्या प्रभाव पड़ेगा इको सिस्टम पे। ठीक है, किसी इको सिस्टम में नंबर ऑफ स्पीसीज, इफ एनी इको सिस्टम हैविंग मैक्सिमम नंबर ऑफ स्पीसीज, इट इज अ मैटर फॉर द इको सिस्टम। हाउ कैन यू से, जैसे पहला पॉइंट है कि सबसे पहला अगर हम एक क्वेश्चन पूछें आपसे कि व्हाट इज द रीजन बिहाइंड स्टेबल कम्युनिटी, स्टेबल कम्युनिटी, स्टेबल कम्युनिटी के पीछे क्या रीजन है। मान लीजिए अगर वो कम्युनिटी फॉरेस्ट है, एक इकोसिस्टम है, तो उसके पीछे क्या रीजन हो सकते हैं। तो स्टेबल कम्युनिटी के पीछे सबसे पहली जरूरी है कि स्पीसीज रिचनेस हो, उसमें स्पीसीज रिचनेस हो, और जब स्पीसीज रिचनेस होती है तो वहां पे रिसोर्स बनता है इकोसिस्टम के हिसाब से, रिसोर्स फॉर्म होता है, रिसोर्स फॉर्म होता है। और जब रिसोर्स फॉर्म होता है तो वहां पर टू मच वेरिएशन लाता है, टू मच स्पीसीज रिचनेस ही कह सकते हैं, स्पीसीज रिचनेस ब्रिंग टू मच वेरिएशन। स्पीसीज रिचनेस क्या करता है, वेरिएशन लाता है, और जब वेरिएशन लाता है तो दे आर रेजिस्टेंट और रेजिलियंट टू ऑकेजनल डिस्टर्बेंस। जब वेरिएशन आएगा दे आर रेजिस्टेंस और रेजिलियंट टू द ऑकेजनल डिस्टर्बेंस।
जाहिर सी बात है, अगर वेरिएशन होगा तो वेरिएशन ज़्यादा क्या करता है, कम्युनिटी को रेजिस्टेंस भी प्रोवाइड करता है, नए स्पीसीज को वेलकम भी करता है, रेजिलिएंट लाता है, एंड ऑकेजनल डिस्टर्बेंस को क्या करता है, रोकता भी है, एंड रेजिलिएंट टू द ऑकेजनल डिस्टर्बेंस। मैं यहाँ पे स्लाइड थोड़ा सा ये मिस्टेक जा रहा हूँ, इट मस्ट बी आइदर रेजिस्टेंट और रेजिलिएंट टू ऑकेजनल डिस्टर्बेंस, ओके। एंड थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट इन दिस केस इज इट मस्ट आल्सो बी रेजिस्टेंट एंड इट इज आल्सो टू बी रेजिस्टेंट टू द इन्वेसिव स्पीसीज, रेजिस्टेंट टू द इन्वेसिव स्पीसीज। एक चीज और मैं यहां पर बता दूं, अगर ये जो पूरा कॉन्सेप्ट है इसी को आगे प्रोसीड किया गया है, प्रोसीड किया है डेविड टिलमैन ने। डेविड एनसीईआरटी में थोड़ी कॉम्प्लेक्शन के साथ दिया हुआ है, डेविड टिलमैन। डेविड टिलमैन परफॉर्म अ लॉन्ग टर्म इकोलॉजिकल एक्सपेरिमेंट। ये क्या करते हैं, परफॉर्म अ लॉन्ग टर्म इकोलॉजिकल एक्सपेरिमेंट। व्हाट इज द एक्सपेरिमेंट, परफॉर्म लॉन्ग टर्म इकोलॉजिकल एक्सपेरिमेंट। जैसे इनका मानना यह है कि अगर एक फैमिली है, सीधे समझिए, एंड फैमिली हैविंग फोर मेंबर एंड ऑल मेंबर आर अर्न, ठीक है, स्पीसीज रिलेशनशिप को ही प्रमोट करते हैं ये। अगर ऑल मेंबर क्या कर रहे हैं, अर्न कर रहे हैं, बाय द वे एक समय के बाद दो क्या हैं, अगर वो बीमार पड़ गए, सिक हो गए, तो तब भी दो क्या होगा, उस कम्युनिटी को, उस फैमिली को संभालने के लिए क्या है, इनफ है। तो अगर कोई स्पीसीज रिचनेस, स्पीसीज रिच इकोसिस्टम है, अगर उस स्पीसीज में कोई एक दो डिस्टरबेंस की तरफ बढ़ रहा है, काम नहीं कर रहा है, तब भी बाकी स्पीसीज उस इकोसिस्टम को क्या कर देंगे, रेजिलिएंट कर देंगे। लेकिन कोई ऐसा फैमिली है जिसमें एक मेंबर है और वही सिक हो गया, तो फैमिली की आर्थिक हालत क्या हो जाएगी, वीक हो जाएगी। क्या हो जाएगी, वीक हो जाएगी। उस केस में वो पूरा इकोसिस्टम, अगर फैमिली इकोसिस्टम मान लें, तो इकोसिस्टम डिस्टरबेंस की तरफ बढ़ेगा। मतलब सीधे से कॉन्सेप्ट है कि स्पीसीज रिचनेस जनरली फेवरेबल फॉर इकोसिस्टम्स, बट स्पीसीज रिचनेस इज वेरी लेस, नो स्पीसीज फाउंड। इफ ऑल स्पीसीज सफर इन दैट केस द इकोसिस्टम कंप्लीटली मूविंग टुवर्ड द इकोलॉजिकल डिस्टर्बेंस। इन्होंने एक और स्टेटमेंट दिया है कि अगर हम किसी स्पीसीज का डिलीशन कर दें, डिलीशन, स्पीसीज डाइवर्सिटी इज नॉट ओनली एसेंशियल फॉर इकोसिस्टम हेल्थ बट इंपेरेटिव फॉर वेरी सर्वाइवल ऑफ द ह्यूमन रेस ऑफ दिस प्लैनेट। ऐसा नहीं है कि केवल स्पीसीज रिचनेस या बायोडाइवर्सिटी केवल इकोसिस्टम के लिए एसेंशियल है, बल्कि इस धरती पर लाइफ सर्वाइवल और ह्यूमन रेस की सर्वाइवल के लिए भी इम्पॉर्टेंट है। मतलब कुल मिला जुला के जिस हिसाब से हम अब इकोसिस्टम्स को क्या करते जा रहे हैं, रुइंड करते जा रहे हैं, बर्बाद करते जा रहे हैं, ये हमारे लिए एक समय के बाद एक मास एक्सटिंक्शन का रूप लेगा। और हम अपने मास एक्सटिंक्शन को मेनी टाइम्स बढ़ा चुके हैं, इवन 100 to 1000 times। मतलब जो सिक्स्थ एक्सटिंक्शन, मास एक्सटिंक्शन है, एपिसोड ऑफ एक्सटिंक्शन है, वो ह्यूमन को ही है, ह्यूमन का ही है। तो इसको आपको पढ़ाएंगे मास एक्सटिंक्शन के बारे में, कि अलग अलग एज ऑफ एक्सटिंक्शन में किस तरह के ऑर्गेनिज्म का एक्सटिंक्शन हुआ है। फिलहाल मैं अभी बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी के बारे में फोकस कर रहा हूँ। नाउ जो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है वो थ्योरी है प्रपोज्ड बाई पॉल एहरलिच, साइंटिस्ट नेम इज पॉल
ईयरलिच, यह एक स्टैनफोर्ड इकोलॉजिस्ट है, स्टैनफोर्ड इकोलॉजिस्ट है। और सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि इन्होंने एक थ्योरी दिया है, उस थ्योरी का नाम है राइवेट पॉपर हाइपोथेसिस। ये हाइपोथेसिस, इस हाइपोथेसिस को एक्सप्लेन करने के लिए इन्होंने एरोप्लेन का एग्जांपल लिया, एरोप्लेन। एनसीईआरटी शायद मिस्टेक से चाहे जैसे भी एयरप्लेन लिखता है, ठीक है, कोई बात नहीं। रेबिट पाइपर हाइपोथेसिस, पॉल एयरलिच, स्टैनफोर्ड इकोलॉजिस्ट। और सबसे इंटरेस्टिंग बातें हैं, कभी कभी ऐसा फील होता है कि अपनी थ्योरी एरोप्लेन में बैठकर ही दे, साइंटिस्ट हो सकते हैं, ओके। तो इसी चीज को हम समझते हैं रेपिड पॉपर हाइपोथेसिस, कि एक इकोसिस्टम कैसे गवर्न होता है, हाउ अ इकोसिस्टम गवर्न, एक इकोसिस्टम को गवर्न करने के लिए क्या क्या चीजों की जरूरत पड़ती है, जिसमें कुछ इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स के बारे में हम सुनेंगे, जैसे रिवेट्स। रिवेट्स को यह साइंटिस्ट पॉल एयरलिच स्पीसीज मानते हैं, और एक केस्टोन स्पीसीज का जिक्र होता है, केस्टोन जो एक गवर्निंग स्पीसीज है, गवर्निंग बॉडी है, चाहे वो स्पीसीज ही क्यों ना हो, गवर्निंग बॉडी हो या स्पीसीज कह सकते हैं। इसमें ये कहते हैं पॉल एयरलिच, जैसे मान लीजिए एक इकोसिस्टम को एक एरोप्लेन के कंपेयर कर दें, इकोसिस्टम सेम एज एरोप्लेन। अगर मान लीजिए एक इकोसिस्टम क्या है, एरोप्लेन है, तो एरोप्लेन में जो सारे नट बोल्ट अंदर सीट के सारे इधर उधर के लगे हुए हैं, वो एक एक स्पीसीज है, एक एक को खोल करके हटाते रहे तो बहुत हद तक एरोप्लेन का उड़ता रहेगा, बहुत ज्यादा इसमें डिस्टर्बेंस नहीं आएगा एक एक करके इंटरनल। लेकिन अगर सीधे हम उस टारगेट इंजन पे कर दें, इंजन पे टारगेट कर दें, तो क्या होगा कि प्लेन में क्या आने लगेगा, डिस्टर्बेंस आने, हो सकता है एक समय के बाद इमरजेंसी लैंडिंग हो जाए, या फिर उसी समय वो एरोप्लेन या इकोसिस्टम एरोप्लेन क्या हो जाए, खत्म हो जाए या प्रॉब्लम में रहे। सेकेंड थिंग, अगर एक इकोसिस्टम है, अगर उसमें कई सारे स्पीसीज हैं, एक एक स्पीसीज हर्बीवोर्स को हटाएं, कुछ प्रोड्यूसर्स को हटाएं, कुछ कार्निवोर्स को हटाएं, तो इस वजह से इकोसिस्टम पे बहुत हद तक प्रभाव नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर एक इकोसिस्टम से मेन उसके केस्टोन स्पीसीज को हटा दें, केस्टोन, जैसे एक इकोसिस्टम, जैसे फॉरेस्ट इकोसिस्टम है, वहां पे केस्टोन स्पीसीज, वहां का लायन है, टाइगर है, जो क्या करता है उस इकोसिस्टम में केस्टोन स्पीसीज की तरह काम करता है, गवर्निंग बॉडी की तरह काम करता है। मतलब कैसे, वो हर्बीवोर्स की संख्या बढ़ने से क्या करता है, रोकता है, संख्या न बढ़े, जिसके वजह से नए प्लांट उगेंगे, संख्या कांस्टेंट रहेंगे, नंबर कंटेंट कांस्टेंट रहेंगे। इफ द नंबर ऑफ हर्बीवोर्स कांस्टेंट, द न्यू प्लांट्स ग्रो एंड डेवलप, बट इफ कोई केस्टोन स्पीसीज इज नॉट प्रेजेंट देयर, केस्टोन स्पीसीज को ही हंटिंग कर लिए, किल कर दिए, तो व्हाट हैपन, रिजल्ट इज नंबर ऑफ हर्बीवोर्स इंक्रीज्ड इनर्मसली, दैट्स व्हाई अ सिचुएशन इज केम, नो प्लांट इज ग्रोन एंड ओल्ड प्लांट ग्रेजुअली डाई, मींस इंटायर इकोसिस्टम कन्वर्टेड इनटू द बेयर एरिया। ये रिवेट पॉपर हाइपोथेसिस, इसको कई तरीके से हम समझ सकते हैं, कि जैसे हमने रिवेट की बात किया, पॉपर मींस हटाना एक एक करके, रिवेट्स में स्पीसीज को हटाएं, जैसे मान लीजिए इसको ऐसे भी समझ सकते हैं, दूसरे तरीके से कैसे समझ सकते हैं, जैसे एरोप्लेन है, उसमें ढेर सारे आदमी बैठे हुए हैं, रिवेट स्पीसीज बैठे हुए हैं, ठीक है, एक एक स्पीसीज को हटाएंगे नो प्रॉब्लम, एक साइड से एक एक स्पीसीज को हटाते रहें नो प्रॉब्लम, 8-10 हटेंगे नो प्रॉब्लम, एक पूरी लेन ही हटा दें तो क्या होगा, डिस्टर्बेंस आ जाएगा, फ्लाइट मींस एरोप्लेन इज नॉट फ्लाइट प्रॉपरली। तो ये चीजें हैं, मतलब कहीं ना कहीं हर एक इकोसिस्टम का एक गवर्निंग क्या होता है, ट्रॉपिक लेवल होता है, जैसे फॉरेस्ट में क्या है, लायन है, वो केस्टोन स्पीसीज है, और पूरा वही लायन इकोसिस्टम को क्या करता है, गवर्न करता है। ऐसा नहीं है कि केवल लायन ही है, वो इकोसिस्टम कोई भी हो सकता है, अगर
इकोसिस्टम में कोई भी ऑर्गेनिज्म एक गवर्निंग बॉडी की तरफ पे काम कर सकता है। हम इसी नाते किसी भी इकोसिस्टम को चेन को नहीं ब्रेक करना चाहिए, क्योंकि इकोसिस्टम का चेन ब्रेक होगा तो इसका डायरेक्टली इम्पैक्ट क्या पड़ेगा, डायरेक्टली इम्पैक्ट उस इकोसिस्टम के क्या होगा, फूड चेन पे पड़ेगा। जब फूड चेन डिस्टर्ब हो जाएगा तो सर्वाइवल की दिक्कत आने लगेगी, या सर्वाइवल दिक्कत आने लगेगी तो मेजॉरिटी स्पीसीज मूविंग टूवर्ड एक्सटिंक्शन ड्यू टू लेस सर्वाइवेबिलिटी, एंड दैट्स वाई द इकोसिस्टम कम्प्लीटली डिग्रेडेड। तो ये सब कॉन्सेप्ट है कि थाउजेंड्स ऑफ रैबिट्स हैं पैसेंजर ट्रेवलिंग इन स्टार्ट पॉपिंग, एक एक कर को हटा दें एंड काजिंग स्पीसीज बिकम एक्सटिंक्ट, मे नॉट अफेक्ट द फ्लाइट सेफली प्रॉपरली फंक्शनिंग ऑफ इकोसिस्टम, बट मोर देन वन रैबिट्स आर रिमूव्ड एक टाइम में, अगर कई सारे रैबिट्स को हटाएं ओवर पीरियड ऑफ टाइम द फर्दर रैबिट इज रिमूव्ड मे ऑल्सो बी क्रिटिकल। ये सब लाइंस लिखा हुआ है, ठीक है। मैं इसी को कई तरीके से आपको समझाया हूँ कि एक ही बार में कई सारे रैबिट्स हटाएं तो आपको प्रॉब्लम कर सकता है, तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। इसके बाद आज के क्लास में हमने ढेर सारी चीज़ों को क्या किया, समझा। इन नेक्स्ट क्लास वी विल लर्न अबाउट द लॉस ऑफ बायोडाइवर्सिटी, व्हाट इज द रीजन बिहाइंड दिस, व्हाट इज अ डिफरेंट ग्रुप ऑफ स्पीसीज दैट आर फाउंड इन द डिफरेंट टाइप ऑफ इकोसिस्टम्स लाइक क्रिटिकल, क्रिटिकली इंडेंजर्ड, इंडेंजर्ड, एक्सटिंक्ट। दिस ऑल स्पीसीज विल डिस्कस इन नेक्स्ट क्लास। थैंक यू स्टूडेंट्स।